हाद आज़ाद कश्मीर और गहरी जड़ों से इंसानी कीमालियों की तरफ अतहद की इंसानी के कलीदी मबजूल कराते हुए एक कश्मीरी सियासी कारकन ने आलमी अदारे से मुतालबा किया है कि वो खिते में इंसानी हकूक की बिला रोकटोक खिलाफ अर्जी का संजीदा मुशाह करे Uh, so, हुएसवे इजलास में अपनी मुदाखलत के दौरान मुतहदा कश्मीर पीपल्स कौमी पार्टी के मरकजी तर्जुमान नासिर अजीज खान ने कहा की इजहार राय आजादी राय और अंजुमन प्रेस मीडिया और अशात की आजादी पहले ही खत्म हो चुकी है और पाकिस्तान ने कौम परस्त जमातों पर नई पाबंदियां आयद कर दी हैं उन्होंने मज़ीद कहा कि इस्लामाबाद मज़हब और दहशत गर्दी को उन लोगों के खिलाफ बतौर औजार इस्तेमाल करता है जो रियासती पॉलिसी की मुखालफत करते हैं और खुद हुकूमत और कानून की हुक्मरानी का मुतालबा करते हैं यह मुल्क उन्नीस सौ सैतालीस के बाद से इस्लामाबाद के जैर इकतेदार मतनाज़ रियासत जम्मू और कश्मीर में राय की आवाज़ें भटका रहा है उन्होंने मुत्यादा से मुतालबा किया कि वे उस मामले में मुदाखलत करें और पाकिस्तान से बरतानवी कश्मीरी तनवीर अहमद और हमारू पाशा समेत तमाम सियासी और हकूक कारकनों की रिहाई का मुतालबा करें जो इंसानी हकूक के आलमी अलामिया यू डी एच आर में दर्ज बुनियादी इंसानी हकूक के लिए परामद तौर पर जद्दोजहद कर रहे हैं 2020 we have raised this issue at hrc and asked pakistan for his unconditional release but he is still in jail we are deeply concerned about his deteriorating health conditions his life is under real threat